कुछ बिल्लियां वाकई हैरान कुन तौर पर होशियार होती हैं। बिल्ली की आंखें उसके दिमाग की खिड़की होती हैं। अगर तुम्हारी बिल्ली की आंखों में चमक, जिज्ञासा और हलचल नजर आए तो समझ जाओ ये बिल्ली हर पल कुछ न कुछ सोच रही है। ऐसी बिल्लियां अपने आसपास की दुनिया को समझने की कोशिश करती हैं, जैसे कि बिल्ली दरवाजा खोलने की कोशिश करती है या फ्रिज के पास जाकर हैंडल को सूंघती है। ये सब सिर्फ इत्तेफाक नहीं है, ये एक होशियार दिमाग की निशानी है। अगर तुम्हारी बिल्ली भी समझदार है तो वीडियो को लाइक जरूर करो। ऐसी बिल्लियां कॉज एंड इफेक्ट को समझ जाती हैं, जैसे कि अगर मैं म्याऊं करूंगी तो मालिक दरवाजा खोल देगा, अगर मैं बाउल को हाथ लगाऊंगी तो खाना मिल जाएगा। कुछ बिल्लियां तो इतनी होशियार होती हैं कि अपने मालिक की रोजमर्रा की आदतें तक याद रखती हैं, जैसे तुम कब उठते हो, कब काम पर जाते हो और कब खाना खाते हो। अगर तुम कहीं